अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प यांनी भारतावर एक प्रकारे टॅरिफ लावून जो आहे नवीन युद्धाला सुरुवात केलेली आहे खरं तर भारतावर दबाव आणण्याचा प्रयत्न केला जात आहे आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या मात्र उत्तर देना से उत्तर देने जी है भारतीय व्यापार एक संघटना है कॉन्फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया ट्रेडर्स वती महत्वाचा पाउल उतरल जता है या स्वदेशी का नारा देला जाता है यह सगैसंद अध्यक्ष सर है सर कशा पद्धि उत्तर दिल जा एक प्रयास किया जा रहा है हमारे देश की अर्थव्यवस्था के ऊपर कब्जा करने का मैं आपको बता दू नौ अगस्ट उन्नीस में क्विट इंडिया मूवमेंट शुरू हुआ था कि हमारी धरती से बाहर जाओ और विदेशी वस्तु का बहिष्कार भी आज से डेढ़ एक साल पहले शुरू हुआ था और वही था जो ब्रिटिश से लोग बाहर गए अभी हमारी अर्थव्यवस्था के ऊपर कब्जा करने का प्रयास हो रहा है हम लोग उसके सिपाही हैं पहला बम ट्रंप ने टैरिफ वॉर करके पहला बम डाल दिया अब हम लोग उसके जवाब में सब लामबंद हो गए हैं और हम लोगों ने भी तय कर लिया कि भारत देश इतना मजबूत है और हम सब चीज़ बना सकते हैं हमारी ज़रूरतों की सारी पूर्ति हमारे देश की वस्तुओं से हो सकती है मेरे देश का पैसा मेरे देश में ही रहे और मेरे भारत माता की अर्थव्यवस्था मजबूत हो इसको ध्यान में रखते हुए आदरणीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी ने जो कहा है कि देश की अर्थव्यवस्था को हमें विश्व की मजबूत बनाना है उस दिशा में हम लोग कार्य करेंगे स्वदेशी का नारा दिला जाता है कैसा पद्धति काम किया भारतीय सामान हमारा स्वाभिमान ये हमारा नारा है हम इसी चीज़ को लेकर गांव-गांव में घर घर में जाएंगे और लोगों को जागरूक करेंगे इनको समझाएंगे। हमने पैम्पलेट्स बनाए हैं कि विदेशी कंपनियों के माल उसके सामने हमारे कौन से माल हैं पूर्णतः देसी ये चीज़ लेके जब हम लोग घूमेंगे और जागृत करेंगे तो हमारे देश के लोग देश प्रेमी लोग हैं और ये लोग निश्चित रूप से समझ जाएंगे कि हमें देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करना है प्रधानमंत्री जी के हाथ मजबूत करना है तो स्वदेशी माल ही भारतीय द्वारा भारत भारत में बने माल ही हम खरीदेंगे क्या केवा है सगड़े वस्तु वापर दो अपन स्वदेशी अस्तो अपन गरज पड़ लिया क्या पद जैसे जैसी गरज ऐसे तसा तसा अपना अगर आप देखेंगे सुबह उठने से साबुन से लेके ब्रश से लेके सारी चीज़ें शाम तक ये एडवरटाइजमेंट के माध्यम से हमारे दिमाग ख़राब कर दिया है और एक तरीके से हमारा दिमाग कंडीशन हो गया है हम मिठाई की जगह उनकी वस्तुएं गिफ्ट करने लग गए ये सब बंद कर देंगे सारी चीज़ें हमारी हम भी जागरूकता फैलाएंगे और घर घर जाके फैला के हम समझाएंगे कि हमारे को अर्थव्यवस्था देश की मजबूत करना है हमारे रुपया मजबूत करना है इसके लिए हमारे हमारे को हमारे खर्चे का तरीका ठीक करना पड़ेगा हम दिल से देसी जरूरतों के हिसाब से स्वदेशी सिर्फ मजबूरी में हम विदेशी माल लेते हैं ये चीज को कायम रखते हुए देशवासियों को काम करना पडेगा नक्कीच कुठेतरी जनजागृती केली जाणार आहे आणि या सगळ्याला एक प्रकारे टॅरिफ वॉर जो सुरू झाला त्याला उत्तर दिलं जाणार आहे यासाठी स्वदेशीचा नारा पुन्हा एकदा जो स्वातंत्र्यापूर्वी दिला जात होता तोच नारा आता आपल्या या काळासुद्धा देऊन ट्रम्पला कुठंतरी या सगळ्या संदर्भातलं उत्तर जे आहे ती छोट्या असलेल्या व्यापारी संघटनेच्या वतीने दिलं जाणार आहे व्हिडिओ जर्नलिस्ट सौरभ पराग डोबड़े साम टी न्यूज नागपूर देश विदेशातील प्रत्येक घडामोडींचे लाईव्ह अपडेट मिळवण्यासाठी आता साम टीव्हीच्या सर्व सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मला लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा तसंच सर्व नोटिफिकेशनसाठी बेल ऐकॉन प्रेस करायला विसरू नका